अस्सलाम वालेकुम हमजा भाई, ये लो जी 9 मई 2026 फ्रेश वीडियो आपने मांगी है जी मुर्गे की। ठीक है, ये इसके नली हैं। ठीक है, ये देख लो भाई, टंडी शंडी कोई भी नहीं है इसको। ठीक है, ये इसकी एक आँख हो गई, ये इसकी दूसरी आँख हो गई। ठीक है, और ये मुर्गा है जी।